तो नहीं तो कुछ नहीं होगा। बहुत अच्छे अच्छे पद है दुनिया में, बहुत अच्छी अच्छी नौकरियां है बेटा। और अभी तू ये तो है नहीं कि भाई तेरी उम्र बहुत ज्यादा हो गई। हाँ तो तू प्रेशर में बिल्कुल भी मत आना, मस्त रहे, ठीक है। पढ़ना लिखना बंद कर दे। अगर वैसे तो क्या है, कई बार कोई वो चीजें पढ़ता पढ़ता बोर हो जाता है आदमी। हाँ ठीक है बेटा, ना तो तेरी उम्र ज्यादा हुई है और ना को नौकरियों के ऑप्शन खत्म हुए। तू इंटेलिजेंट है और बहुत नौकरियां हैं, बहुत अच्छी अच्छी चीज है। और अभी मैं बुढ़ा नहीं हुआ, अगवा घर में कोई कमाने वाला ही नहीं है, कोई अपनी दिक्कत है, अगवा पैसे की दिक्कत है, मैं खूब कमा लूंगा, तू चिंता मत कर।